बेबी। ये क्या बेबी? पति इंसान हो या अंडा? पत्नी ने तो उसे हर हाल में पहचान लेना चाहिए। क्या बेबी, अंडा बन के भी मेरे साथ झगड़ा ही करोगे? हमें जल्द ही उज्जैन पहुंचना होगा। लेकिन आने वाले खतरे से अनजान है तारा और हिमा। ये क्या है? बच्चे, तेरी माँ की शेर का बच्चा है, पानी में स्विमिंग सीखने आया है बहन। नहीं दिखाई नहीं दे रहा है कि मगरमच्छ है वो? मतलब ये कैसा क्वेश्चन है यार। अब तुम्हें लग रहा होगा कि इंडियन टीवी सीरियल्स के ऊपर वीडियो है, तो मैं तुम्हें वही घिसे पिटे पुराने इच्छाधारी फ्लाइंग नाग, इच्छाधारी स्पाइडरमैन या इच्छाधारी नागिन दिखाऊंगा। तो नहीं, समय के साथ इच्छाधारी नाग भी अब मॉडिफाई